तो हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आता हूँ। अगर आप गेमिंग पीसी बिल्ड करना चाह रहे थे तो आपको कौन कौन से कंपोनेंट बाय करने होंगे, सबसे अच्छे कंपोनेंट्स। तो सबसे पहले आपको अपना amazon.in खोलना है। वहाँ पे आपको सर्च करना है इंटेल कोर i9 12th जनरेशन प्रोसेसर। अब यहाँ पे आपको मिलेगा इंटेल कोर i9 12th जनरेशन प्रोसेसर। तो ये रहा आपका प्रोसेसर, 63,000 का प्रोसेसर है ये। आपको इस पर जाना है। सबसे बेस्ट प्रोसेसर है गेमिंग के लिए। AMD की मत लीजिए, क्योंकि AMD के बहुत से प्रोसेसर्स होते हैं। आपकी ग्राफिक कार्ड के बारे में बात करी जाए तो उसमें होता है सबसे अच्छा ग्राफिक कार्ड RTX 3090, ये वाला 2 लाख का आता है। ये तो आपको ये खरीदना है गेमिंग के लिए। ये रहा आपका ग्राफिक कार्ड। और लिक्विड कूलर की बात करी जाए तो सबसे अच्छी लिक्विड कूलर होती है NZXT की। 8 GB के साथ ही आती है, 3 फैन वाली। आप ये वाली ले सकते हैं, 8 GB के साथ आती हैं। और प्रोसेसर होना मतलब प्रोसेसर नहीं, और मदरबोर्ड होना चाहिए ओरस का Z590 मास्टर। और ये वैसे मेरे हिसाब से तो ये ले लो, ये वाला सबसे बेस्ट है। और SSD की बात करी जाए तो आप लिए ADATA की। ADATA की 240 GB वाली है, जितने की लेना है ले लीजिए। 256 GB की भी ले सकते हैं। मेरे हिसाब से 240 GB की लीजिए। और कैबिनेट होनी चाहिए एंटेक की टॉर्क कैबिनेट, ये वाली। ये रही, ऐसी दिखती है कुछ। और माउस होना चाहिए रेजर वाइपर अल्टीमेट। सबसे बेस्ट गेमिंग माउस है। इसमें गेमिंग सेंसर तक लगा हुआ है, अच्छा वाला। और ये के सबसे बेस्ट माउस है। और कीबोर्ड की बात कर ली जाए तो कीबोर्ड हो चाहिए कॉर्सर के। कॉर्सर की ये वाली कीबोर्ड। और मॉनिटर की बात करी जाए तो सैमसंग। सैमसंग का ये वाला लीजिए, सबसे बेस्ट है ये। 4K 60 हर्ट्ज।